अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? मौसम चेंज हो रहा है, ये देखें फूल वगैरह निकलने शुरू हो गए हैं और आज शदीद बादल हैं और इस वक्त बारिश भी हो रही है। हम ज़रा कहीं काम से जा रहे हैं और बारिश में जा रहे हैं, बारिश में, और मौसम बहुत ठंडा हुआ हुआ है। बादल आप देख सकते हैं किस तरह है, बहुत ही खुशगवार मौसम है। सब दरख्तों पे आहिस्ता आहिस्ता पत्ते निकलने शुरू हो रहे हैं, मौसम चेंज हो रहा है। और रोड्स देखें आप, क्या बल खाते रोड्स हैं, मज़ा आता है इनके ऊपर जाने का। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।